हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। आज है फुल डे ऑफ ईटिंग बल्किंग के लिए। और जो आज वीडियो रहेगी उसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि मैं अब मेरी बल्किंग फेज में दिन में क्या खा रहा हूँ, कितना खा रहा हूँ। हमारी फर्स्ट मील है, उसमें बेसिकली 2 वॉफल हैं, दो वैसे मैं 3 बेगल लेता हूँ, लेकिन आज मैंने उसके स्विच कर लिया। तो इसमें 100 ग्राम ओट्स हैं और बनाना, एंड इसके साथ मैं इसमें सिनेमन डालूंगा थोड़ा सा, बिकॉज मेरी इंसुलिन सेंसिटिविटी को मेंटेन रखना बहुत टफ होता है बल्किंग में। 6000 कैलोरीज के अराउंड आई थिंक मेरा जो गैस है मैं अभी खाने लग रहा हूँ। तो जस्ट कम्प्लीटली रो फूड बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा खाना, थोड़े अच्छे फूड के भी या दूसरे फूड के भी। तो ये ब्रेड है, इसमें जो इसके जो मैक्रोज रहेंगे, जो कैलोरीज हैं वो ऑलमोस्ट सेम है जो एक 250 to 300 ग्राम ऑफ राइस में होते हैं। उसके साथ 180 ग्राम ऑफ चिकन ब्रेस्ट, और फैट्स के लिए सम एवोकाडो। और मैंने टेस्को से लिया है, तो ये अपने, अगर मैं इंडियन स्टाइल में बताऊँ तो इसका काइंड ऑफ चटनी। तो हाफ यूज़ करूँगा मैं अभी इसको, और हाफ मैं मेरी नेक्स्ट मील में यूज़ करूँगा इसको। सो और उसके साथ एक डाइट पेप्सी और पिंक सॉल्ट। तो ये है मील नंबर 2। सो आज हम लोग ट्रेन करेंगे चेस्ट और फुल डे ऑफ ईटिंग विद चेस्ट वर्कआउट ट्राई करेंगे। मैक्स वेट आज फिर अपना। एक्चुअली इस वीक मेरे पैक में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई थी मिलिट्री प्रेस लगाते हुए, बट आइसिंग किया मैंने 4-5 घंटे, 2 दिन 3 दिन, और होपफुली ज़्यादा इशू ना आए। ठीक है अब तक, बट देखते हैं कैसा रहेगा। लेकिन वार्म अप करना बहुत ज़रूरी है और ज़्यादा ही करना पड़ेगा। थोड़ा अच्छे से मेरे को अपने आप को थोड़ा पहले ब्लड फ्लो करवाना पड़ेगा बॉडी के अंदर, एंड देन वी विल जंप ऑन टू द वेट्स। सो या लेट्स सी। अगर आप इस बैंड में इन्वेस्ट करोगे ना तो आपको बड़ा फ़ायदा है इसका, काफ़ी यूज़फुल है और जिम्स में मोस्टली नहीं होता। तो डंबल से या केबल से मुझे इतना अच्छा नहीं लगता, बाकी मुझे आपका पता नहीं आपको कितना अच्छा लगेगा। लेकिन बैंड हो तो अपना आराम से कहीं पे भी फ्री उसमें, वरना मान लो आप वहाँ पे करो वार्म अप तो वो मशीन बिजी है अगर, तो इसीलिए मेक योर लाइफ इजी बेबी। और एक ये जो मेरे को इंडिया में लोग कहते हैं ना कि भाई बाहर हो आप तो आप अच्छे से फिल्म कर लेते हो, लोग ऐसे देखते नहीं होंगे। भाई ये जो होते हैं ना, ये कैटेगरी, ये हर जगह सेम है। ये कोई इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, चाइना, नेपाल कुछ नहीं देखते। ये कैटेगरी हर जगह है, और ये रुकेगी भी नहीं। इनके अंदर जो एक कीड़ा है ना वो रहेगा सारी उम्र। मैं यहाँ पे भी कर रहा हूँ ना, तो 2-3 को अपने वर्कआउट से ज़्यादा मेरे वर्कआउट में इंटरेस्ट रहेगा। कि कैमरा तो लेके आया है, वेट कितना लगाएगा ये भी देखेंगे, तो फिर हम वेट लगाएंगे, फिर इनका मुंह बंद कर देंगे हम। चलो तो ये फर्स्ट एक्सरसाइज है, आइसोलेशन एक्सरसाइज चेस्ट के लिए।
मोस्टली इसका काम है कि ओवरऑल चेस्ट के अंदर ब्लड फ्लो हो जाए अच्छे से और जो पैक हैं वो अच्छे से वार्म अप हो जाएं, तो ताकि जब मैं कंपाउंड मूवमेंट के लिए जाऊं तो जो फर्स्ट मेरी मूवमेंट होगी, मतलब सेकंड एक्सरसाइज होगी, वो अच्छे से हिट करे। बैक में थोड़ा सा स्ट्रेन फील हो रहा है, इसलिए आइसोलेशन एक्सरसाइज में हैवी नहीं जाऊंगा मैं आज। You only post on YouTube or not TikTok? Because TikTok you can. I know I don't use TikToks. Yeah, I just. Yeah, bro. You're doing right. पे डंबल के टाइम पे दिस इज द मोस्ट हैवीएस्ट एंड स्ट्रॉन्गेस्ट आई हैव एवर बीन। और अभी ऑलमोस्ट हेल्थ फेज में जाने से पहले हमारे पास 10-11 वीक हैं, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ 5 to 6 kgs है और बॉडी वेट तो लगभग There. Come on. Come on. Come on, Rob. Yes, stand again. Stand again. Stand again. Up. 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 And again. Come on, one more with me then. Ready? Up. Cheese. Yes, sir. Thank you. Right. Hey, success. Stay in. Yeah. ये सेकंड कंपाउंड एक्सरसाइज फ्लैट मशीन चेस्ट प्रेस बेंच प्रेस से बहुत ज़्यादा सेफ है। 1 2 3 All you.
Cheers, bro. मेन दोनों कंपाउंड मूवमेंट ख़त्म, नेक्स्ट एक्सरसाइज है केबल फ्लाई और उसके बाद इंक्लाइन हैमर प्रेस। बस चार सेट इसके यहाँ पे 10 से 15 रैप, जितना हैवी हो सके उतना हैवी, लेकिन इंटेंसिटी ज़्यादा रखनी है इसमें वॉल्यूम की जगह, और पूरा पीछे स्ट्रेच करना है और आगे पूरा स्क्वीज करना है ताकि आप अपने पैक को अच्छे से आइसोलेट कर सको। फर्स्ट कंपाउंड मूवमेंट, सेकंड कंपाउंड मशीन मूवमेंट, चेस्ट प्रेस, फ्लैट चेस्ट, उसके बाद ये फोर्थ एंड फिफ्थ क्लास एक्सरसाइज हो गया मेरे प्रेस अपर के लिए, इनर चेस्ट के लिए। वर्कआउट खत्म करके प्री एंड पोस्ट वर्कआउट मील थी जो हमारी, वो 120 ग्राम ओट्स थे दोनों में, और प्रोटीन था वो एक में 40 ग्राम था और एक में 55 ग्राम था, और साथ में पीनट बटर था प्री वर्कआउट मील में 30 ग्राम, और पोस्ट वर्कआउट मील में पीनट बटर नहीं था, फैट्स नहीं थे, हाई कार्ब और हाई प्रोटीन मील थी, और प्री वर्कआउट में मैं फैट्स भी ऐड कर लेता हूँ और मेरी परफॉर्मेंस बहुत इम्प्रूव हुई है जो से मैंने फैट्स ऐड किए हैं। और अभी जस्ट मैंने अभी शावर लिया है, और अभी इसके बाद जो नेक्स्ट मील है मेरी, जो फिफ्थ मील है, वो है चिकन एंड राइस। तो ये मैंने राइस बनाए हैं ऐसे अपने, साथ में इसके ऊपर रेड हॉट सृराचा सॉस है, अच्छी है काफ़ी, मेरे को अच्छी लगती है। साथ में चिकन है 180 ग्राम। ये फिफ्थ मील है, इसके बाद सिक्स मील भी सेम है बिल्कुल एग्जैक्टली। तो अभी ये खाएंगे। अभी टाइम लगभग जो हुआ है वो 8:30 के आसपास हुआ है, मैं थोड़ा सा लेट हो गया फिल्म करने के करके, और उसके बाद ये सेकंड लास्ट मील है, उसके बाद लास्ट मील 11 तक होगी।
लास्ट मील है जो हमारी वो अभी सेम है, 350 ग्राम ऑफ राइस और चिकन की अमाउंट इसमें 150 ग्राम है इंस्टेड ऑफ 180। तो ये होगी लास्ट मील। अभी मैंने राइस रखी है माइक्रोवेव में गर्म होने के लिए और अभी उसके बाद चिकन गर्म करूँगा एंड दैट्स इट। तो ये था फुल डे ऑफ ईटिंग, उसके साथ चेस्ट वर्कआउट। और आप लोगों को कैसी लगी वीडियो आप ज़रूर कमेंट करके बताना। और ये गेनिंग की डाइट है, ये मैं अपने फिज़िक के हिसाब से या जो ये मेरे लिए है, मैं किसी को रिकमेंड नहीं करता कि कोई इतना ज़्यादा खाए। ठीक है, सबके लिए अलग स्पेसिफिक मैक्रोज होते हैं कि किसी को कितना चाहिए, किसी को कितना चाहिए। तो राइस अभी रेडी हो गया, गर्म हो गया। तो सो ये आप सभी को गुड बाय।